हेलो गाइस, माई सेल्फ रोहित पाल एंड आज मैं आया हूँ आपके सामने एक न्यूज़ देख के। मैंने ये न्यूज़ देखी है कि एमपी और राजस्थान में कुछ टोडलर्स की यानी कि 1.5 से 2 साल वाले बच्चों की डेथ हो गई है ड्यू टू अ कफ सिरप। मतलब एक आई थिंक कोई काइसन करके कोई कंपनी है, उसका एक कफ सिरप है। और आप कहिए कि मेरे को तो याद नहीं है कि मेरे पेरेंट्स ने कभी मेरे को इस तरह की बचपन में कोई कफ सिरप वगैरह दिए हों। आई थिंक तो उस टाइम पे क्या था कि जो घरेलू जो चीज़ें थी वही इतनी ज़्यादा पावरफुल हैं, मतलब कि अगर वो रेगुलरली हम अगर लेते रहें तो कभी भी आई थिंक ये कफ जैसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक्चुअली हमारे आयुर्वेदा में तो इन चीज़ों के लिए बहुत अच्छा क्योर है। हमारे आयुर्वेदा में नेचुरल हर्ब्स यानी कि जड़ी बूटियाँ काम में ली जाती हैं और उन जड़ी बूटियों को इस तरीके से दिया जाता है कि हमें आई थिंक कुछ प्रॉब्लम होना बहुत ही कम चांसेस है। पहली बात तो आयुर्वेदिक चीज़ों का अगर आप यूज़ ले रहे हो तो कुछ प्रॉब्लम आएगी नहीं, अगर आएगी भी तो उसका उपचार किया जा सकता है आराम से, और उसके लिए आपको ज़्यादा कोई खर्चा करने की भी लोड़ नहीं है ना। जैसे क्या होता है कि एक तो वात और एक कफ। हम आयुर्वेदा में 3 चीज़ें हैं, वात पित्त और कफ। तो वात और कफ मौसम चेंज होने पे हमारे इरेगुलर हो सकते हैं, यानी कि वो उनकी बैलेंसिंग में प्रॉब्लम आ सकती है। तो वात और पित्त को अगर आपने बैलेंस कर लिया तो पहली बात तो ये प्रॉब्लम आपको आएगी नहीं कि जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल नाक का बहना, है ना, सूखापन होना एंड गले में खराश होना, खांसी होना, छींकें आना, ये सब जो नॉर्मल फ्लू है, ये नॉर्मल फ्लू आपको आएगा ही नहीं अगर आप इन नेचुरल हर्ब्स का अगर आप रेगुलरली यूज़ ले रहे हो। मैं इसका एक एग्जांपल मैं दूं अगर, तो मैं क्या करता हूँ, सोने से पहले रोज़ रात को सर्दियों में अपनी गुड़िया को दूध में थोड़ी सी कच्ची हल्दी डाल के पीस के और उसको डाल के और उसको छान के दे देता हूँ, जिससे कि मोस्ट ऑफ द टाइम 99% तो उसको ये प्रॉब्लम आती नहीं है। अगर 1% आती भी है तो उसके लिए भी बहुत सी चीज़ें आयुर्वेदा में हैं। लक्षण इसके जैसे अभी मैंने बात करी, फ्लू के लक्षण क्या होते हैं, हमारे नाक बहना, गले में खराश, छींक आना, ठीक है, ये सब। एक्चुअल में होता क्या है कि कफ जो है वो मौसम में चेंज और ठंड अगर है तो उसकी वजह से गले में जकड़न होना, भारीपन आना, है ना, और थोड़ा सा लेजीनेस रहना शरीर में, ये सब प्रॉब्लम्स आती हैं। और वात की वजह से क्या होता है, वात की वजह से ब्लड के फ्लो में प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर वात आपका इम्बैलेंस है तो ब्लड फ्लो में प्रॉब्लम आएगी, शरीर में दर्द होगा, शरीर दर्द के अलावा आपको ठंड लगेगी, ठीक है, ये सब प्रॉब्लम्स आएंगी। और एक चीज़ क्या आएगी, ये तो है वात और कफ की वजह से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं। उसके अलावा एक चीज़ और आती है, वो है पाचन में दिक्कत आना, ठीक है ना। हमारे शरीर के पाचन में भी दिक्कत आती है, जो हिंदी में बोला जाता है पाचन अग्नि। तो पाचन अग्नि अगर हमारी इम्बैलेंस होगी तो हम जो भी चीज़ खाएंगे वो हमें शरीर के हमारे काम नहीं आएगी, ठीक है ना। तो हमारा एम क्या है, हमारा एम है ये लक्षण जो भी आ रहे हैं हम आगे, और सही हर्ब्स को हम अगर इनटेक करेंगे तो हमें ये प्रॉब्लम्स, हमारा जो इंटरनल इम्बैलेंस है वो सही हो जाएगा वात और कफ का, राइट। तो इसमें अब कैसे हम क्योर किया जा सकता है, ठीक है। तो इसको क्योर करने का जो सही चीज़ है वो है कुछ हर्ब्स जैसे कि तुलसी, अदरक और शहद है, कच्ची हल्दी है, ठीक है, ठीक है। बड़ों के लिए अगर मैं बात करूं तो काढ़ा सबसे बेस्ट चीज़ है। आप अदरक, तुलसी, है ना, अदरक, तुलसी, दालचीनी, मलेठी, है ना, लौंग, काली मिर्च, इन सबको पानी में उबाल कर और गर्म करके और उसको छान के आप इंटेक कर सकते हैं। उसमें थोड़ा सा शहद भी डाल लेंगे तो और अच्छी बात। देखिए, सिंपल आदतों में चेंज लाके भी आप इन सब चीज़ों को रोक सकते हो। जैसे कि आप हल्की चीज़ें खाइए, लाइक ताज़ी खिचड़ी, दलिया, ओट्स, ठीक है, आप ये सब खाइए।
और सुबह उठते ही गर्म पानी पीजिए। सुबह क्या, आई थिंक जब भी आप पानी पियो तो हल्का सा गुनगुना पानी लीजिए। हल्का सूप भी आप ले सकते हो, वेज सूप, ठीक है। और मूंग की दाल उबली हुई आप खा सकते हो। ये सब चीज़ें क्या होगा कि आपका डाइजेशन में प्रॉब्लम आई उसको ये सही कर देंगे, राइट। आपको अवॉइड क्या करना है, आपको भारी चीज़ें, तली हुई चीज़ें, ठीक है ना, लाइक डेयरी प्रोडक्ट्स हैं जो हमारे, आपको स्नैक्स है, प्रोसेस्ड फूड है, ये आपको कम करना है, लाइक। और खट्टी चीज़ें लाइक अचार हो गया, ये सब चीज़ें आपने नहीं खानी है उस टाइम पे। और इसके अलावा नींद अच्छे से लीजिए आप, गर्म पानी पिएं। अपने बॉडी को हमें हाइड्रेटेड रखना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा आप थोड़ा सा योगा, लाइट योगा है ना, जैसे अनुलोम विलोम हो गया, इस तरह के आप योगा के थ्रू भी अपने बॉडी के जो कफ और वात है इसको बैलेंस कर सकते हो, ठीक है ना। और चाय अगर पीनी है आपको तो आप हर्बल चाय पिएं, तुलसी अदरक वाली, तो वो बेटर है। और उसको छानने के बाद में आप उसमें 1-2 चम्मच शहद डाल लेंगे तो और भी अच्छा हो जाएगा। शुगर का कम से कम यूज़ करें। एंड देखिए, अगर मैं सावधानी की बात करूं तो प्रेगनेंसी में या फिर जो औरतें ब्रेस्ट फीडिंग करवाते हैं उनको आई थिंक पहले डॉक्टर से एडवाइस लेके ही ले सकते हैं, है ना। तो डॉक्टर की एडवाइस लीजिए आप पहले। एंड आई थिंक ये सब चीज़ें लेने के बाद में आप को आई थिंक ये प्रॉब्लम होएगी नहीं फ्लू की। तो ये केमिकल वाली चीज़ों को दूर रखें एंड अपने आयुर्वेदा में जो चीज़ें हैं वो आप काम में लें। थैंक यू वेरी मच।